हमारा सभी ज्ञान हमारी अनुभूतियों में अपनी उत्पत्ति होती है। दोस्तों, लोग समझदार होना जरूरी है। तरबूज के अंदर वैक्सीन लगाने से लोग कैसे ही पैसा कमाते हैं, क्योंकि लोगों ने तरबूज का कलर करता है। देखो, एक बाइक वाला मोटरसाइकिल के आगे उसको देखा है। वीडियो की आगे देखने से आपने इस बात का नाम क्या है, कमेंट में बोलिए और हर हर महादेव लिखकर वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करने से आप मजा पाओगे। लास्ट में तो क्या हुआ वह देख लीजिए। इसको वैक्सीन लगाकर फेंक दिया। पैसा के लिए यह काम नहीं करना चाहिए। आपको कैसा लगा?